अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, जसपाल ट्रेडर्स में खुशामदीद। आज हम आपके लिए एक प्लेट सेट, आप इसे बोल लें, नाश्ता सेट बोल लें, मिनी डिनर सेट बोल लें, लेके आए हैं जो कि हम घर कैजुअल इस्तेमाल करने के लिए आप इस्तेमाल कर सकते हैं, या किसी को मुनासिब रेट में गिफ्ट देने के लिए, जहेज़ में लगाने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। ये इसके अंदर आपको ये 6 प्लेट्स मिलेंगी, राइस प्लेट, ठीक है, बड़े साइज़ में है और डीप है। आप इसे राइस प्लेट भी इस्तेमाल कर सकते हैं और सालन प्लेट भी इस्तेमाल कर सकते हैं। 6 इसके अंदर आपको ये पला प्लेट मिलेगी, ठीक है। ये देखें, ये डीप में है और फ्लैट नहीं है। ये देखें दोनों साइज इसके, ये आप इसको देख सकते हैं। ये 6 बड़ी और 6 छोटी, ठीक है। फिनिशिंग और क्वालिटी आपके सामने। माइक्रो ओवन सेव है, गर्म ठंडा आप जैसे मर्जी इस्तेमाल करें। उसके बाद इसके अंदर 6 आपको स्वीट बाउल मिलेंगे, ठीक है। ये स्वीट बाउल इस्तेमाल करें या आप सालन वगैरह के लिए इस्तेमाल करें। एक इसके अंदर ये बड़ा बाउल मिलेगा आपको। फिनिशिंग क्वालिटी चेक कर सकते हैं। माइक्रो ओवन सेव है, गर्म ठंडा जैसे मर्जी इस्तेमाल करें। 6 इसके अंदर ये आपको बहुत ही प्यारे डिज़ाइन के कप मिलेंगे, ये देख रहे हैं आप, बहुत ही ज़बरदस्त क्वालिटी में। उसके बाद 6 इसके अंदर आपको ये ग्लास मिलेंगे, ठीक है, ये 6 ग्लास। उसके बाद एक इसके अंदर ये जग मिलेगा। बेहतरीन क्वालिटी में सेट है आपका पूरा सेट। ये 6300 रुपये मिलेगा। कैश ऑन डिलीवरी अवेलेबल है। व्हाट्सएप नंबर है 03411746 406। आप हमारी शॉप पर विज़िट कर सकते हैं या ऑनलाइन परचेजिंग कर सकते हैं।